यार मैं अभी बुर्ज खलीफा के कंस्ट्रक्शन साइट पर हूँ। ये इतनी बड़ी है कि कैमरा में भी पूरी नहीं आ रही। ये सच में दुनिया की सबसे ऊंचा बिल्डिंग बनने वाली है। एक तरफ सिर्फ डेजर्ट है और दूसरी तरफ फ्यूचर बन रहा है। दुबई सच में कुछ अलग ही लेवल पे है। मैं अभी इस बिल्डिंग के अंदर हूँ और यहाँ से हाइट का फील ही अलग है। नीचे देखने में भी डर लग रहा है। सनसेट के टाइम बुर्ज खलीफा का ये व्यू तो बहुत ही अलग लग रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे फ्यूचर मेरी आंखों के सामने बन रहा है। रात में भी कंस्ट्रक्शन चल रहा है और देखो ये लाइट्स। बुर्ज खलीफा ऑलरेडी आइकॉनिक लग रहा है।